पूरी दुनिया गुड़ खाती है, थोड़ा व्हाइट देना, व्हाइट कलर में टॉप, मरेगा। वो गुड़ खा जो भारत में भैंसों को खिलाते हैं ना मूर्ख लोग, काले वाला। असली सामान वो है, असली माल वो है। असली देसी चीनी व्हाइट कलर जो आती थी ना, अब जो व्हाइट बिल्कुल कैंसर का कारण है, वो असली नहीं है, 13 साबुनों से धो दी गई है। प्रकृति में असली चीजें जो होंगी क्वालिटी, वो डार्क कलर में होंगी। लोग टिंडे छील लेते हैं, खीरा छील लेते हैं, सबको छील रहे हैं। क्यों? इसके ऊपर पेस्टिसाइड छिड़के हैं। उस छिलके में पेस्टिसाइड हजारों बार छिड़कने के बाद भी उसके खुद की इतनी ताकत है कि उसको तू खा ले, पेस्टिसाइड से वो लड़ लेगा। सर, आधे से ज्यादा गुण चीजों के छिलकों में होते हैं।